हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल एज टू एक्सेल। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सीजीएल 2018 टीयर 3 के मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स जो ऐसे के लिए हैं। तो उससे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि अभी बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशन चल रहे हैं कट ऑफ कितनी जाएगी। तो आई थिंक इट्स टोटली मतलब पॉइंटलेस। पहले टीयर 3 दे लें, उसके बाद ही करें तो ज़्यादा बेटर है। पहले टीयर 3 की तैयारी कर लेना चाहिए, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि टीयर 3 के मार्क्स भी ऐड ऑन होने। हालांकि टीयर 3 इतना कोई मेजर डिफरेंस क्रिएट नहीं करता है जो बाउंड्री लाइन पे है उन लोगों के लिए। फिर भी तैयारी तो करनी चाहिए मेरे हिसाब से। पहले फालतू के ग्रुप्स में इतना नहीं लगना चाहिए। खैर जो भी है, तो बात करते हैं ऐसे इसकी। तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऐसे है उसमें देखिए, जो सबसे पहला ऐसे है वो है इसरो चंद्रयान 2। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये चांसेस है कि ये वाला इस बार आ सकता है। उसके बाद जो दूसरा हमारा है वो है एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी रिसेंटली बहुत न्यूज़ में रहा है। तो इसकी कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, इम्प्लीकेशंस क्या हैं, तो वही प्रोज एंड कॉन्स जो भी हैं सारे वो लिखने पड़ेंगे। तो ये भी, इसके भी चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। बाकी इकोनॉमी का देखे जाए तो इकोनॉमी में देखिए 5-6 हैं, हम ये करने पड़ेंगे मेरे हिसाब से। ये सारे इनमें से कुछ भी आ सकता है। जैसे कि एक तो इकोनॉमिक स्लो डाउन, जो अभी जीडीपी हमारी जो बहुत कम होती जा रही है, स्लो डाउन होती जा रही है, तो शायद वो भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट बन जाता है आने का। एक अनएम्प्लॉयमेंट जो कि अब तक की 45 ईयर्स में बहुत ज़्यादा है, तो ये भी एक है। एक ब्रॉड आइडिया होना चाहिए इन सब का। तो क्योंकि ये चांसेस हैं कि ऐसे ये करंट वाले इश्यूज़ वाले आ सकते हैं, तो इनको करना बहुत ज़रूरी है। जैसे यूनिवर्सल बेसिक इनकम हो गया, डिजिटल इंडिया हो गया। इसके बाद बात करें तो जैसे कि जो हमारी स्कीम्स है, जैसे कि आयुष्मान भारत हो गया, पीएम किसान स्कीम हो गया, अटल पेंशन योजना हो गई, पीएम मुद्रा योजना हो गई, ये सारी योजनाएं ये भी ये आ सकती हैं। ये क्योंकि इम्पोर्टेंट हैं योजनाएं, तो ये भी आ सकती हैं। इनका कोई पक्का ऐसा नहीं है कि ये योजनाओं को हम स्किप कर दें, क्योंकि 2000 जो अभी लास्ट ईयर सीएचएसएल में था उसमें भी आ गया था। वो योजना से लिंक करके आया था। जो वृद्ध आश्रम में वाला था, उसमें वो योजना से लिंक करना था, तो वो भी आ सकता है। तो बाकी ये देख लेना। बाकी एनवायरमेंटल कंसर्न्स जैसे पॉल्यूशन और क्लाइमेट चेंज, पॉल्यूशन का भी बहुत जो अभी रिसेंटली चल रहा है, AQI कैसे बढ़ गया है दिल्ली में, तो पॉल्यूशन भी एक बहुत बड़ा वो बन जाता है। बाकी एक प्लास्टिक बैन वाला भी आ सकता है, प्लास्टिक बैन वाला, वो भी देख सकते हैं। क्लाइमेट चेंज भी बहुत इंपॉर्टेंट है ही। बाकी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारे तो बेसिक कर ही लेना, ये सारे एक बार रीड मार लेना, क्योंकि इनमें से फंसने के पूरे चांसेस हैं जो मुझे लगता है। तो ये हैं सारे। उसके बाद हम बात करते हैं कैसे लिखना है। देखो सिंपल जो मेन होता है, ज़्यादा कुछ वो नहीं करना। इंट्रोडक्शन टू टॉपिक करना है, उसके बाद हमें करना है मेन बॉडी में हमें क्या क्या लिखना है। बेसिकली हमें सारे पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स लिखने हैं मेन बॉडी। उसके बाद हमें लिखना है हमारा कंक्लूजन विद हमारे सजेशन देने। बस, इससे ज़्यादा डेविएट नहीं होना है, हमें फालतू के पॉइंट नहीं लिखने हैं। हमें बस ये बेसिक जो चीज़ हैं इनको लिखनी है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। उसके बाद हम बात करते हैं एक एक जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि आप जो प्रैक्टिस करेंगे वो ऐसे बॉक्सेस वाली में कर लेना। इट्स वेरी मच इंपॉर्टेंट, क्योंकि एसएससी ऐसे वाले ही देगा, 4 ऐसे देगा और नीचे यहाँ पे 14 आएंगे ऐसे बॉक्स। तो ये वेरी मच इंपॉर्टेंट कि आप इसमें तैयारी करें, इस वाली शीट में ही तैयारी करें। तो इसके लिए मैंने आपको पहले ही क्या करा है कि मैंने लिंक में डिस्क्रिप्शन में आपको ऐसी शीट्स की वो दे दिया है, PDF दे दी है। तो उसको डाउनलोड करके आप PDF प्रिंट आउट निकलवा लेना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये कर लेना, क्योंकि इसमें प्रैक्टिस करोगे तभी आपकी आदत डलेगी, क्योंकि ऐसा ही मिलने वाला है आपको एसएससी में। बाकी उसके बाद बात करें इंपॉर्टेंट थिंग्स टू फॉलो, वो ये है कि एक तो कोटेशंस का यूज़ बहुत होना चाहिए, अगर कर सको तो। बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्क्स अच्छे मिल जाते हैं अगर कोटेशंस अच्छे यूज़ करते हो तो। बाकी दूसरा है हमारा फैक्ट्स एंड एक्यूरेट डेटा। फैक्चुअल डेटा अगर आपको पता है और डेटा आपके पास एक्यूरेट डेटा है, तो यू शुड यूज़ इट, क्योंकि उससे फ्री फॉरवर्ड के नंबर और अच्छे अच्छे नंबर मिल सकते हैं अगर आपको अच्छा डेटा पता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल लास्ट ईयर जैसे कि डिमोनेटाइजेशन का आया था, तो उसके अंदर अगर आपको डेटा अच्छे से पता है तो वो बहुत कि डेटा अगर सही है तो फिर तो नंबर तो मिलना ही है। तो वही वाली बात है कि डेटा अगर आ जाता है ऐसा कोई ऐसे, तो उसमें डेटा लिखना चाहिए मेरे हिसाब से। दूसरा, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स जितना हो अवॉइड करें, नहीं करना है। स्पेलिंग मिस्टेक का ध्यान रखें। और हाँ, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा सिंपल रखिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड रखिए, क्योंकि ज़्यादा कि ऐसा नहीं है कि ज़्यादा अपने आप को वो करना है। स्ट्रेट फॉरवर्ड रखिए, कि अच्छे नंबर मिलेंगे अगर आप स्ट्रेट फॉरवर्ड और एकदम बिल्कुल सिंपल रखते हैं तो यही था। बाकी मैं एक बार ये टॉपिक्स लिखे हैं, इनमें से मैं 3-4 टॉपिक्स के भी लाने वाला हूँ 3-4 दिन में, इनके बारे में डिस्कस करूँगा इसी पे चैनल पे। तो आई होप
कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। थैंक यू। ओके, बाय बाय, टेक केयर।